कोटपुतले में करतारपुरा क्षेत्र के बडियाली डांडी में 3 साल की बच्ची 7 घंटे से बोरवेल में फंसी है। बोरवेल 700 फीट गहरा है। बच्ची 150 फीट पर फंसी हुई है। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और जिला प्रशासन संयुक्त रूप से रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है। बोरवेल में रिंग वाली रोड डालकर बच्ची को रस्सी में फंसाकर ऊपर खींचने की कोशिश की जा रही है। वहीं बोरवेल में बच्ची तक पाइप के जरिए ऑक्सीजन पहुंचाई गई है। बोरवेल में उतारे गए कैमरे में बच्चे का मूवमेंट नजर आया है। बच्ची के रोने की आवाज़ भी रिकॉर्ड की गई है। दरअसल सोमवार दोपहर 2:30 बजे चेतना चौधरी पुत्री भूपेंद्र चौधरी अपनी बड़ी बहन के साथ घर के बाहर खेल रही थी। इसी दौरान उसका पैर फिसल कर वह बोरवेल में गिर गई। रोने की आवाज़ सुनकर परिजनों ने तुरंत पुलिस को बच्ची के बोरवेल में गिरने की जानकारी दी। इसके बाद सरुण थाना पुलिस और प्रशासन के अधिकारी मौके पर पहुंचे। रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। बच्ची के घर के बाहर खुदे हुए बोरवेल से सोमवार सुबह 11 बजे प्लास्टिक के पाइप निकाले गए थे। ऐसे में बोरवेल खुला पड़ा था। बताया जा रहा है कि बोरवेल में 150 फीट पर पत्थर होने की वजह से उसका व्यास कम के उसके ऊपर होने की संभावना जताई जा रही है। आपको बताते कि पूरा मामला क्या और क्या हुआ था। दोपहर 1:50 पर कोटपुतली के करतारपुरा क्षेत्र के बडियाली डांडी में बच्ची बोरवेल में गिरी। 2 बजे परिजनों को बोरवेल से बच्ची की रोने की आवाज़ सुनाई दी। पुलिस प्रशासन को सूचित किया गया। 2:15 बजे सरूड थाना पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। 2:15 बजे सरूड थाना पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और उच्च अधिकारियों को सूचना दी। 2:30 बजे डीएसपी राजेंद्र बुर्डक ने मेडिकल टीम, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ को मदद के लिए बुलाया। 3:20 पर मेडिकल टीम घटनास्थल पर पहुंची। 3:45 में बोरवेल में बच्ची तक पाइप के जरिए ऑक्सीजन की सप्लाई की गई। शाम 5:15 बजे एसडीआरएफ की टीम ने मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। शाम 5:50 पर कोटपुतली विधायक हंसराज पटेल और एसपी राजन दुष्यंत मौके पर पहुंचे। शाम 6 बजे एनडीआरएफ की टीम रेस्क्यू के लिए पहुंची।